सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट। अस्सलाम वालेकुम गाइस, आई एम अब्दुल वहाब फ्रॉम यूट्यूब चैनल टॉप फॉर यू। आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं हवावे का मेट 10 लाइट, जो कि एक मिड रेंज किंग साबित हुआ है हवावे की तरफ से। ये मैंने चाइना से डायरेक्ट इंपोर्ट किया है, जिसकी वजह से उन्होंने चेकिंग की वजह से इसको खोला था। ये आप देख सकते हैं, मेरे पास ये आ रहा है अरोरा ब्लू कलर में, जो कि 4 GB रैम और 64 GB रोम के साथ आ रहा है। चलिए शुरू करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। सबसे पहले हमारे पास है एक सिम इजेक्टर टूल और हमारी डिवाइस। ये आप देख सकते हैं, वाह कितना ये प्यारा कलर है ब्लू। ये हमारे पास डुअल कैमरा लेंस का सेटअप है, जो कि एक 16 मेगापिक्सल और एक 2 मेगापिक्सल का है। ये आप देख सकते हैं, नीचे इसके बेजल्स भी काफ़ी कम हैं। और चेन आप देख सकते हैं, चेन हवावे ने थोड़ी सी इसमें मोटी लगाई है और इस पर हवावे की ब्रांडिंग हुई है। और पीछे आप देख सकते हैं, ये हवावे की ब्रांडिंग है ये, और नीचे लिखा हुआ हवावे टेक्नोलॉजीज। इसके नीचे हमारे पास है माइक्रो यूएसबी की पोर्ट, साथ 3.14 mm का जैक, स्पीकर, ये सिम ट्रे, ये आप देख सकते हैं। ऊपर की साइड पे हमारे पास एक माइक्रोफोन है और यहाँ पर हमारी वॉल्यूम रोकर कीज और ये पावर ऑफ बटन। चलिए इसको बूट के लिए रख देते हैं। जब तक ये बूट होता है तब तक हम बाकी कंटेंट्स को देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास आ जाता है एक केस, जिसके अंदर हवावे का वारंटी कार्ड और ये यूज़र गाइड है। ये हमारे पास सिम इजेक्टर टूल, अरे वो ये क्या हो गया। काफ़ी गंदी तरह इसकी पैकिंग हुई है। तो ये देख सकते हैं आप, सबसे पहले हमारे पास है हवावे की एक हैंड फ्री, और ये है हमारे पास हवावे का चार्जर, ये सादी केबल। ये आप देख सकते हैं 2 एम्पियर का चार्जर है ये। लगता है हमारा मोबाइल बूट अप हो गया होगा इतनी देर तक। तो ये बूट अप हो चुका है और अब इसको ऑन करते हैं। मेरे से गलती से इस पर पासवर्ड रखा गया है। तो अब आप ये देख सकते हैं, बहुत प्यारी चीज़ है ये देख सकते हैं। थोड़ी सी मैं कम ही रखता हूँ। सबसे पहले इसकी सेटिंग की बात करते हैं। ये आप देख सकते हैं, EMU का इसमें 8.0 का वर्जन है और हिलसिकन किरण 659 का प्रोसेसर लगा हुआ है। 4 GB रैम 64 GB रोम के साथ आता है। स्क्रीन रेजोल्यूशन इसका 2160 मल्टीप्लाई बाय 1080 है। यह देख सकते हैं। इसका एंड्रॉयड वर्जन ओरियो है 8.0। चलिए अब इसके कैमरे के बारे में बात करते हैं। ये हमारे पास इसका बैक कैमरा है। ऊपर हमारे पास ऑप्शन है बैक कैमरे में कि मूविंग पिक्चर इनेबल, ओके। ये पोर्ट्रेट मोड, ये अपर्चर मोड और ये फ्लैश।
अब आपको मैं इसके कुछ शॉट्स लेकर दिखाता हूँ अपर्चर के साथ। सबसे पहले ये आप देख सकते हैं, डिटेल बहुत प्यारी है इसकी। अब इसके फ्रंट कैमरे के बारे में कुछ बात करते हैं। इसके फ्रंट कैमरे की डिटेल भी काफ़ी अच्छी लगी है मुझे। तो ये था हमारा हवावे मेट 10 लाइट, जो कि था ब्लू कलर में। अगर आपको इसका रिव्यू चाहिए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। थैंक्स।